अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त राना अब्दुल्ला। उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज की मेरी वीडियो बारिश के हवाले से है। मैं आज आपको अपने पाकिस्तान के खूबसूरत शहर लाहौर का मंजर दिखाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, आपको पता तो चल गया होगा कि सुबह कितनी बारिश हुई है और आधे से ज़्यादा हमारा लाहौर डूब गया है। और ये लाहौर की जगह ज़रार शहीद रोड के आखिर वाला रोड है, जहाँ पर आप देख सकते हैं इतना पानी खड़ा हुआ है। लोगों की आधी गाड़ियाँ डूब गई हैं और कई लोग तो बारिश के अंदर ही फंसे रह गए हैं, पानी इतना था। और ये देखिए, एक रिक्शे वाला रिक्शे को धक्का लगाते जा रहा है। ऐसे बहुत से रिक्शे थे जो बंद हो गए थे और कई दूध वाले तो बीच में ही फंस गए थे। और ये गाड़ी खैबर है। तो दोस्तों, जितनी भी बड़ी गाड़ियाँ थी, वीगो डाला हो गया, प्राडो हो गई, वीएक्स हो गई, और जितने भी डाले थे वो तो पानी से आराम से गुजर रहे थे और दूसरे लोगों पर पानी फेंक कर भी जा रहे थे। और बाकी जितनी भी आवाम है वो तो अंदर आराम से मज़े से चल रही थी और पानी का मज़ा ले रही थी। ये करोला वाले को देख लें, इसको भी कोई टेंशन नहीं है। ये कहता है, आपको ये दो तीन बसें नज़र आ रही थी जो कि बरकी डियारे से आ रही थी। ये इतनी स्पीड में आ रही थी कि आसपास वाले सब लोगों पर पानी फेंक रही थी। और ये वीगो डाले वाले भाई को देखें, ये तो ऐसे जा रहा है जैसे इसको कोई टेंशन ही नहीं है पानी की। लोगों के ऊपर पानी फेंकता जा रहा है, लोग गुस्से से देख रहे हैं उसकी तरफ। और खैबर अभी भी फंसी है यहाँ पे। और ये बस वाले की तरफ देखें। भाई खैर, जो भी है, बच्चे अपना एंजॉय कर रहे थे पानी में। सारे लोग पानी में ऐसे बंद करके चले थे। दोस्तों, मैं आपको आगे जाके मंजर दिखाता हूँ कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी खड़ा था। ये आप देख सकते हैं कितना पानी खड़ा था कि यहाँ तक बाइक गुजर ही नहीं रही थी। कोई भी बाइक नहीं चल के जा रही थी। और ये देखिए, आधे बंदे डूब गए हैं, आधे आधे बंदे। 4x4 डाले वालों ने तो कसम खाई हुई थी कि बारिश हो या तूफ़ान हो या आंधी हो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम तो जैसे आए हैं वैसे ही जाएंगे। और ये गाड़ी वाले की तरफ देखिए, ये तो कह रहा है बस पूरा मुश्किल से निकल कर आए हैं। और जो जाने वाला है, सारे लोग कुछ लोग तो कह रहे हैं कि हम पानी में चलेगा तो हमारी गाड़ी में तो बहुत मसला होगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं।